गाइस पहले वीडियो देखो यार। खांसी का बीमारी कितना बड़ा बीमारी है भाई, इसके लिए इंजेक्शन अमेरिका से आया है भाई। पहले पूरा वीडियो देखो, पता चल जाएगा। हंसते हंसते आपको पेट फट जाएगा। साला इस खांसी वायरस के चक्कर में हमारा 6 करोड़ फूट गया। मेरी नर्स को लेकर भाग गया। आज साले को ऐसा अमेरिकन सुई लगाऊंगा कि पूरे खानदान को खांसी नहीं आएगा। तुम इसका पैर पकड़ो। ये भगवान क्या भाई ये बीमारी बहुत बड़ा बीमारी है भाई। महंगी सुई अमेरिका से मंगाया है। लो उल्टा इंजेक्शन भाई, डॉक्टर के भी लग गया यार।